क्या होगा अगर आप साउंड की स्पीड से ट्रैवल करते हुए किसी दीवार से टकरा जाते हो? वेल, ये कोई मजाक तो नहीं है, लेकिन वाकई में आप धूल में बदल जाओगे। दरअसल इसे वेरीफाई करने के लिए मिथबस्टर्स ने एक एक्सपेरिमेंट भी किया था। इस एक्सपेरिमेंट के लिए उन्होंने एक डमी बॉडी के नीचे 2 जेट रॉकेट्स लगाए, जिसकी स्पीड लगभग 1250 किलोमीटर पर आवर था, और जैसे ही डमी दीवार से टकराया तब इन्हें कुछ भी नजर नहीं आया। और जब इसी फुटेज को अल्ट्रा स्लो मोशन में देखा गया तो तब पता चला कि डमी पूरी तरीके से धूल में बदल गई है। यानी अगर कोई वाकई में स्पीड ऑफ साउंड से किसी चीज से टकराता है तो उसका बचने का मौका लगभग 0% है। और आपको ऐसे ही डेली नए नए इन्फॉर्मेटिव वीडियोस में दिलचस्पी है तो हमारे साथ बने रहिए।